बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है सब ठीक होंगे, अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे ठीक ठाक और फिट होंगे। आज हम लॉन्ग ड्राइव पे निकल आए हैं। आज हम गडाब रोड पे जा रहे हैं। वहाँ एक फार्म है जानवरों का, वो हम आपको दिखाएंगे और साथ साथ में आपको नज़ारा भी दिखा रहे हैं द सिटी ऑफ लाइट्स कराची का। तो आप भी हमारे साथ रहिए और देखिए द सिटी ऑफ लाइट्स कराची। अगर आप लोगों ने कराची नहीं देखा है तो यकीनन आप लोगों को अच्छा लगेगा। आज बेहतरीन व्लॉग है हमारा और वहाँ जाके आपको और भी अच्छा लगेगा। वहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर हैं, हम आपको दिखाएंगे, तो इसलिए आप हमारे साथ रहिए आखिर तक।